हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आज मैं बहुत दिनों के बाद एक वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि गाइस मेरे चल रही थे एग्ज़ाम्स एंड इसी वजह से मैं ये वीडियो नहीं डाल पाया। अगर आप भी ड्राइंग बनाना सीखना चाहते हो तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। तो जल्दी से जल्दी अपनी पेंसिल एंड ड्राइंग बुक निकाल दो क्योंकि आज हम बनाने वाले हैं इस कैरेक्टर को। इस कैरेक्टर का नाम तो शायद से साउंड हाशिरा टेंगन्यूजी था। इस करैक्टर को हम फ्री हैंड से बनाएंगे। अगर आप भी सीखना चाहते हो तो मैं जल्दी से जल्दी एक लॉन्ग वीडियो लाऊंगा कि फ्री हैंड कैसे ड्रॉ करें। तो चलो जल्दी जल्दी से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी आइज़ को ड्रॉ करूँगा, जो कि हम इसकी लाइन को बना के शुरुआत करेंगे। तो देख सकते हो, हमें सबसे पहले कुछ इस तरीके से आइज़ को बनाना है। सबसे पहले लाइन खींच के एंड आइज़ को इस तरीके से देख देख कर बनाना है। एंड इसके बाद दूसरी आइज़ के बीच में डिस्टेंस को गेस कर कर दूसरी आइज़ को भी बना लेना है। एंड इसके बाद हम इसकी नोज़ को बनाएंगे, जिसके लिए कि हम इसके सबसे पहले कि ये पता लगाएंगे कि नोज़ कितनी दूरी पर होगा आइज़ से। इससे पता लगाने के बाद हमें इसके बीच में नोज़ को ड्रॉ करना है कुछ इस तरीके से। एंड इसके बाद इसके माउथ को भी डिस्टेंस पता करने से बना लेते हैं कुछ इस तरीके से। एंड इसके बाद इसके माउथ के कुछ नीचे उसको बना लेते हैं इसके लिए। इसके बाद इसकी जॉ लाइन को भी बना लेते हैं, मतलब जॉ लाइन के लिए एक निशान छोड़ देते हैं। उसके बाद इसके कुछ आँख के पास निशान है तो उसको भी बना देते हैं। एंड अब इसके ऊपर वाले निशान को भी बना देते हैं। आप चाहे तो ये इमेजिन करके भी ड्रॉ कर सकते हो, बट मैं इसे देख देख के ड्रॉ करूँगा। एंड उसके ऊपर छोटे वाले डॉट्स को भी बना देते हैं। एंड अब इसकी जॉ लाइन को पूरा करते हैं, जिसके लिए कि आप डिस्टेंस माप लेना आँख और जॉ लाइन के बीच का। एंड इसके बाद इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। ये गलत हो गया था, इसको थोड़ा सा सेट कर लो। ड्राइंग बनाते समय ज़्यादा इरेज़र का यूज़ मत करना, इससे आपका पेपर डैमेज हो सकता है। एंड सेकंड मतलब लेफ़्ट वाली भी जॉ लाइन को बना लो, जो कि गलत हो गई थी, इसलिए दोबारा से बना रहा हूँ कुछ इस तरीके से। इसके बाद इसके हेयर्स को भी बना लेता हूँ, जो कि इसके गाल के पास है। उसे बनाने के बाद एंड इसको ये ऊपर वाला इसका हेड बैंड भी बना लेता हूँ कुछ इस तरीके से। पूरा नहीं बनाना। अब इसको ये जो ब्लू वाली स्ट्रिप है इसको भी बना लेते हैं। एंड इसके जो हेयर्स हैं जो इसके पास यहाँ पर लटक रहे हैं इसको भी बना देते हैं। गलत हो गया था इसलिए सेट कर देते हैं। कईयों को लगता है कि एनीमे में हेयर बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, बट नहीं। जैसे जैसे आप बनाते जाओगे वैसे वैसे आपकी हेयर बनाने की स्किल्स भी इम्प्रूव होते जाएगी। कुछ इस तरीके से आपको हेयर एंड ईयर भी बना लेने हैं, जिसको कि आपको डिस्टेंस माप के बनाना है, वरना फ्री हैंड में गलती हो सकती है। पर गलतियों को सुधारने के लिए इरेज़र भी होता है, इसलिए जब आप गलती कर दे तो इरेज़र से सुधार सकते हैं। एंड इसके बाद इसको हेडबैंड को भी पूरा करने के बाद इन स्टार को भी बना लेते हैं, जो बनाना काफ़ी आसान है। आप देख देख के ऐसे बना सकते हो कुछ इस तरीके से ना लेना है। एंड गाइस, अगर आपको बैकग्राउंड नॉइज़ आ रहा है तो यार उसे इग्नोर करना, बिकॉज़ यार मैं दिन में वीडियो शूट कर रहा हूँ, इस वजह से आपको बैकग्राउंड नॉइज़ आ रहा होगा। कुछ इस तरीके से बना लेना। अब इसकी हेयर्स को भी बना लेते हैं, जो इसकी आँखों के पास है। कुछ इस तरीके से आप इसके हेयर्स को भी बना सकते हो। एंड इसके बाद इसके ये जो हैंडबैंड के ऊपर हेयर्स हैं इनको भी बना लेते हैं। और आप आगे का प्रोसेस एंजॉय करो।
वाले पार्ट को बनाने के बाद हमारी आउटलाइन हो जाएगी कंप्लीट। यहाँ पर भी कुछ इस तरीके से छोड़ देना है। तो देखो ये कुछ ऐसी लग रही है, तो देखो ऐसे एंड ऐसे। अगर कलरिंग वाला पार्ट चाहिए तो सब्सक्राइब करो नेक्स्ट वीडियो के लिए।